तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा, अगर आप एक इंस्टाग्राम यूज़र है, इंस्टाग्राम पर आप रील्स वीडियो अपलोड करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं हम भी अपने इंस्टाग्राम पर रील्स वीडियो अपलोड करते हैं। तो आपके भी इंस्टाग्राम पर कभी ऐसा हुआ होगा, कोई वीडियो पे आप कोई सॉन्ग पे रील्स बनाते हैं, रील्स अपलोड करते हैं, लेकिन बाद में उस वीडियो से वो सॉन्ग गायब हो जाता है, डिलीट हो जाता है। किसी भी म्यूजिक पे आप वीडियो बनाते हैं तो वीडियो रह जाता है लेकिन वो सॉन्ग डिलीट हो जाता है। तो क्यों ऐसा होता है, सारा जानकारी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। अगर आपके इंस्टाग्राम पर ऐसा हुआ है और वापस से उस वीडियो में कोई सॉन्ग को ऐड करना चाहते हैं, कोई म्यूजिक ऐड करना चाहते हैं, तो किस तरीके से करेंगे, ये जानकारी आज के इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे इस वीडियो से वो सॉन्ग गायब हो चुका है। यहाँ पर लिखा गया है ऑडियो अनअवेलेबल, देख सकते हैं इस तरीके से। अगर आपके भी इंस्टाग्राम पर ऐसा हुआ है तो इस वीडियो का पूरा देखिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो चलिए आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए इस वीडियो का स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोर दबा दें। चलिए इस वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर हम इंस्टाग्राम को ओपन करते हैं, आपको भी इंस्टाग्राम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आप नीचे में देख सकते हैं ये हो गया आपका प्रोफाइल लोगो, आपको इस पर ओके कर देना। तो चलिए हम ओके करते हैं, आपको भी इस पर ओके करना है। जैसे आप ओके करेंगे तो आप अपने इंस्टाग्राम के प्रोफाइल पर आ जाएंगे। तो आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। इम्तियाज़ रॉबी नाम है, अगर आपने फॉलो नहीं किया तो जाके पहले फॉलो कर लीजिए। कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हैं। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पर देख सकते हैं रील्स पे आपको इस पर ओके करना है। चलिए हम ओके करते हैं, आपको भी इस पर ओके करना है। और ओके करने के बाद जिस वीडियो से वो सॉन्ग गायब हो चुका है, डिलीट हो चुका है, वो वीडियो को ओपन कर लेना है। तो इस वीडियो से मेरा सॉन्ग डिलीट हो चुका है, गायब हो चुका है। तो इस वीडियो को हम ओपन करते हैं, आपको भी इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में लिखा है ऑडियो अनअवेलेबल, देख सकते हैं इस पर आपको ओके कर देना है। तो चलिए हम ओके करते हैं, आपको भी इस पर ओके करना है। जैसे आप ओके करेंगे तो इस तरीके से ये ऑप्शन आएगा, देख सकते हैं यहाँ पर 3 ऑप्शन आ जाएगा। सबसे ऊपर में यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है रिप्लेस ऑडियो, और नीचे में लिखा है लर्न मोर, और नीचे में लिखा है डिसमिस। तो आपको ऊपर वाले पे ओके कर देना है, रिप्लेस ऑडियो पे। तो चलिए हम इस पर ओके करते हैं, आपको भी इस पर ओके करना है। जैसे आप ओके करेंगे तो इस तरीके से ये ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर रिप्लेस ऑडियो आपको इस पर ओके कर देना है। तो चलिए हम ओके कर देते हैं, आपको भी इस पर ओके करना है। और ओके करने के बाद इस तरीके से ये ऑप्शन आएगा, देख सकते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि इसलिए आपके इंस्टाग्राम से वो सॉन्ग गायब हुआ है, डिलीट हुआ आपकी वीडियो से। जब आप कोई अपने इंस्टाग्राम पर रील्स अपलोड करते हैं किसी भी गाने के साथ, आपका गाना कोई दूसरा आदमी कॉपी कर लेता है और आप उस वीडियो को डिलीट कर देते हैं, वो रील्स डिलीट कर देते हैं। और दूसरा आदमी जो कॉपी किया रहा था आपके वीडियो का सॉन्ग, तो उसके इंस्टाग्राम वीडियो से वो सॉन्ग गायब हो जाता है, डिलीट हो जाता है, लेकिन उसका वीडियो रह जाता है। इसलिए आप भी किसी का कॉपी किए हैं तो आपका भी सॉन्ग डिलीट हो चुका है, इंस्टाग्राम से वो सॉन्ग नहीं है, इसके लिए आपके वीडियो में सॉन्ग नहीं है। तो आप वापस से इस सॉन्ग को लगा सकते हैं, कोई भी सॉन्ग यहाँ से आप प्ले करके सुन सकते हैं, वो सॉन्ग को लगा सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे ये सॉन्ग लगा कर आपको दिखला देते हैं, आप जो लगाना चाहते हो वो लगा सकते हैं। तो हम इस पर ओके करके ये सॉन्ग आपको ऐड करके दिखला देते हैं। जहाँ से आप रखना चाहते हो वहाँ से रख सकते हैं। और ऊपर में यहाँ पर लिखा डन, देख सकते हैं, आपको इस पर ओके करके डन कर देना। तो ये सॉन्ग ऐड हो जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर राइट का निशान है, आपको इस पर ओके कर देना राइट पे। चलिए हम ओके कर देते हैं, सर्चिंग होगा, उसके बाद ये सॉन्ग इसमें ऐड हो जाएगा, देख सकते हैं। यहाँ पर पहले लिखा था ऑडियो अनअवेलेबल, रिफ्रेश करेंगे तो गायब हो जाएगा, देख सकते हैं। इस तरीके से अगर आपके इंस्टाग्राम पर किसी भी वीडियो से सॉन्ग डिलीट हो चुका है, गायब हो चुका है, तो वापस से उस वीडियो में सॉन्ग ऐड कर सकते हैं। कितना आसान तरीका मैं आपको बताया हूँ। चलिए दोस्तों, कोई भी सवाल हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, इम्तियाज़ रॉबी नाम में, देख सकते हैं। फॉलो नहीं किया तो जाके फॉलो कर लीजिए। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए बाय।